क्या करते हो आप? मैं सोता रहता हूँ जी। यार मेरा मतलब ये है कि आप सो के उठने के बाद क्या करते हो? मैं फिर सो जाता हूँ। यार मेरा मतलब ये है कि आप दिन भर क्या करते हो? मैं सोता ही रहता हूँ। साले का खोपड़ी तोड़ साले का। आप कहाँ से आ रहे हो? मैं सो के आ रहा हूँ। मुझे अपने घर जाना है। आपने अब जाना किधर है? सोने। अच्छा, कुछ आ रहा है जो आप कहना चाहें?